अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। ताकि आप देख रहे हैं कि ये ट्रेंड टिकटॉक पे बहुत वायरल चल रहा है। इसको बनाने का बड़ा आसान तरीका है, आप 5 से 10 सेकंड में ये बना सकते हैं। तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा, मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा कैसे बनता है। जी तो गाइस, तो आप पहले करें कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, वहाँ आपको लिंक मिला है, उस लिंक को क्लिक करें। उस लिंक को क्लिक करने के बाद कुछ ऐसी पिक्चर आपके पास आ जाएगी। ठीक है, अब इस पे आप चाहें, आप यूज टेम्पलेट को क्लिक करें। जब आप यूज टेम्पलेट को क्लिक करेंगे तो आप अपनी प्रोफाइल में से अपनी मर्जी की कोई भी पिक्चर्स यहाँ अटैच करते हैं। जब आप अपनी पिक्चर अटैच कर जाएंगे तो यहाँ प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, प्रीव्यू का ऑप्शन क्लिक करें। प्रीव्यू का ऑप्शन क्लिक करने के बाद थोड़ी लोडिंग लेगा। लोडिंग के बाद ये आपको बताएगा कि आपकी वीडियो कैसी दिखेगी टिकटॉक पे। उसको देखने के बाद ऊपर एक्सपोर्ट का ऑप्शन होगा, आपने एक्सपोर्ट को प्रेस करना है। तो नीचे आपके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे, उसमें से आपने जो ऑप्शन है सेव एंड शेयर टू टिकटॉक विदाउट कपकैट वाटरमार्क, उसको क्लिक करना है। उसको जब क्लिक करेंगे तो ये वीडियो आपकी टिकटॉक के ऊपर शेयर हो जाएगी। जब आपकी वीडियो टिकटॉक के ऊपर शेयर हो जाएगी तो ऊपर आपने ऐड साउंड में जाना है और वहां आपने साउंड डालना है। साउंड का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो साउंड को पहले सेव कर ले, फिर आप साउंड उसमें लगा लें, फिर नेक्स्ट करें, अपने हैशटैग यूज करें, अपनी वीडियो अपलोड करें। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी वायरल हो, आपकी वीडियो भी फॉर यू पे जाए। आपको मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल के साथ। अल्लाह हाफिज।